हाँ समीर बोल। हाँ भाई पेट खराब हो गया। हाँ भाई मॉल आए थे, थोड़ा पेट खराब हो गया। अच्छा पेट खराब हो गया हाँ अभी अभी जब हो रहा है तो हम रुक नहीं रहे। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। सब हंस रहा है भाई, देख ना। उसको सांस तो लेने दे बे। सब हंस रहा है। It's my life, it's now or never. अच्छा शक्ति देना माँ। कैसी लगी? आगे स्वाद। बात वो नहीं है भाई, लेकिन मेरा पेट खराब हो गया, समझ रहा है ना। हंस रहा है भाई, सब देखना कैसे। हाँ भाई। It's my life, it's now or never. ये क्या है? चाचा, ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या? It was at this moment he knew. He fucked up. कैसे दिया आपने? हैं? नहीं दिया? अच्छा। क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। हाँ सौरभ, फटिंग हो रहा है भाई सुबह से ऐसा। प्रीति का मम्मी के घर क्या खिला दिया भाजी भाई, अच्छा तो बहुत लगा हमको, 2 प्लेट खा लिया एकदम। उसके बाद से होते जा रहा है। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। क्या करे, बाबा जी का चूरन तो है। बाबा जी का चूरन से क्या होगा? हमको लग रहा था कोई अभिशाप दे दिया हमको, मतलब होते ही जा रहा है, होते ही जा रहा है। तो रुकने का नाम ही नहीं रहा है। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
कैसे दिया आपको है? नहीं दिया? अच्छा तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। भगवान। कैसी लगी? आगे स्वाद। हाँ प्रियंका बोल। हाँ सुनाई दे रहा है तेरे को? नहीं। अबे आए साला यहाँ डेट के लिए, ठीक है? हमको एक पेन खरीदना है, हम आए साला क्या खिला दिया हमको साला प्रीति सुबह सुबह, ठीक है? सुबह से हमको मतलब फट होते ही जा रहा है, कोई लिमिट नहीं है साला। मजा आया। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। अरे हाँ भाई, अरे मॉल आए यार। अबे एक्चुअली पेट खराब हो गया मेरा, समझ रहा ना? डेट में जाना है हमको, कुछ खरीदने आए, मेरा पेट खराब हो गया, सुबह से फाट हो रहा है। ऐसा है ना, तो पेट बहुत खराब। हक दिया। बंद करो हाथ जोड़ के मैं। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया।